ये पंखा टाइट है। अब मुझे लग रहा है इसमें कॉयल तो ठीक ठाक होगा, हमिंग साउंड भी आ रहा है। तो इसको खोलते हैं, खोल के देखते हैं क्या ये फैन प्रॉब्लम है हमारा इसमें। बंद हो गया है, ये टाइट है। मैं मीटर से चेक कर लिया। इनके जो रेसिस्टेंस है कॉयल के 400, यहाँ पे 700, जो मैक्सिमम रेजिस्टेंस है वो 700 है, दिखा रहा हूँ। तो ये कॉयल तो ठीक ठाक है। अब मुझे लग रहा है इसमें बेयरिंग खराब हो गया। कॉयल ठीक ठाक है, ये टाइट है, घूम नहीं रहा है। इसको खोल के देखते हैं। ऊपर का बेयरिंग टाइट है, नीचे का टाइट है। दो बेयरिंग होते हैं, 6201 एंड 6202। ऊपर का 02 है, नीचे का 01 है। चलिए इसको खोल के देखते हैं और बेयरिंग रिप्लेस करते हैं। खोल दिया इसको। ऊपर का बेयरिंग तो सही लग रहा है, जैसे घूम रहा है। नीचे का स्टक, जैसे कि पता लगा ये बेयरिंग नीचे का स्टक हो गया है। 7-8 साल हो गए शायद इसको, या 10 साल हो गया होगा, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम खोल रहा हूँ मैं। और मैं ले आया WD-40, इसको सोक करके रखेंगे। और थोड़ा ग्रीस ले आया और गियर ऑयल ले आया। तो करना यह है, इसको सोक करेंगे। ये पूरा जब फ्री हो जाएगा इसको साफ कर देंगे, निकाल देंगे चीज़ें, और शायद गियर ऑयल लगा के थोड़ा फ्री करेंगे। उसको भी साफ करके ग्रीस डाल देंगे। ये इसका प्रोसेस है। और दूसरा बेयरिंग ठीक ठाक है। नॉर्मली बेयरिंग चेंज करते हैं तो दोनों चेंज कर देते हैं एक साथ, बट मैं अभी खाली ये चेंज करूँगा और ठीक कर दूंगा इस पंखे को। सो फ्रेंड्स, सुबह मेरा सीलिंग फैन दिखाया था आप लोगों को, जो स्टक हो चुका था। और ये हार्ड हो चुका था। यहाँ पे 6201 बेयरिंग नीचे वाली है, ये आप लोगों को दिखाया था। और ये नीचे गिर गया। इसमें WD-40 डाल के मैं इसको सोक कर लिया और ब्रश लगा के साफ कर लिया। ये भी थोड़ा ड्राई हो चुका है। यहाँ पे खाली स्प्रिंग डालना है और ये थोड़ा क्लीन करना है। ये बेयरिंग के अंदर घुसेगा और इनको थोड़ा साफ कर दूंगा मैं इसमें ग्रीस करके। बाकी स्क्रूज भी यहाँ पे। ये वाला बेयरिंग जो है 6202, ये बेयरिंग 6201 है। ये 1 और 2 होते हैं, ये छोटा होता है, ये बड़ा होता है। ये सही है। अब देख सकते हो ये घूम रहा है। तो मैं इसको बदलूंगा नहीं, चेंज नहीं करूंगा मैं। इसका कॉयल भी चेक कर लिया था मैं, वो वीडियो देख सकते हो।